भाई आज का वीडियो बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल होने जा रहा है, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपका ज़िंदगी बहुत ज़्यादा बदल जाएगा। क्योंकि अगर आप हर चीज़ को दूसरे नज़रिए से देखोगे तो आपका लाइफ चेंज होने से कोई नहीं रोक सकता। वीडियो को देखिएगा एंड चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Разбитая душа и все твои обещания, пустота. В камине в 6 утра фотография твоя.